नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube चैनल वायरल गलिया में। अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जो कि बिल्कुल फ्री है। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि हमारे द्वारा दी गई जानकारी का वो भी लाभ उठा सके। और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि हमारे द्वारा दी गई जानकारी का आप लाभ उठा सकें। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर आपको बार बार डकार आती है तो आपको हो सकती है यह समस्या। जब आप पेट भर के खाना खाते हैं तो आपको डकार आती है। डकार पेट भर जाने के एक संकेत भी माने जाते हैं और हमारी पाचन तंत्र का भी एक अहम हिस्सा भी होता है। कभी कभी डकार ज़्यादा आती है तो हमें दिक्कत ज़रूर होती है। क्या आपको पता है डकार आने के पीछे क्या कारण होते हैं? कभी कभी तो यह डकारें इतनी ज़्यादा होती हैं कि आपको सांस लेने में भी दिक्कत होने लगती है। आइए जानते हैं बार बार डकार आने के इन कारणों के बारे में। बड़ा निवाला खाने से जब आप बड़े बड़े निवाले खाते हैं और कम चबाते हैं तो यह भोजन पचने में लगता है और आपको बार बार डकारें आ सकती है। अगर आप खाने के बीच में जम्हाई लेते हैं तो पेट में बाहरी हवा चली जाती है और आपके पेट में गैस का काम करती है, जो कि आपको बार बार जाकर लेने पर मजबूर कर सकती है। जब आपके पेट में डाइजेशन खराब होता है, जब आपके पेट में गैस बनती है और उससे आपको बार बार डकारें आ सकती हैं। कई भोजन जैसे दालें, फास्ट फूड, जंक फूड, गोभी, मटर और ड्रिंक्स पीने के बाद डकार की समस्या ज़्यादा होती है। जब आप बीड़ी या सिगरेट पीते हैं, उसको अंदर खींचते हैं तो आपके पेट में हवा भी जाती है, जिससे आपको डकार की समस्या हो सकती है। जब आप नकली दांत लगवाते हैं तो आपके दांतों के बीच में गैप बन जाता है, जिससे आपके पेट में खाना खाने के दौरान हवा चली जाती है और यह हवा ही पेट में डकार का कारण बनती है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए।